लो जी दोस्तों, सोनीपत से चले बहुत ही लंबे टूर पर। जाना था लद्दाख और पूरा एरिया कवर करना था हमें, लेकिन हमने बहुत ही लंबा रास्ता चुना और मेन रोड, मेन हाईवे छोड़कर हमने रास्ता चुना वाया किश्तवाड़, अनंतनाग, श्रीनगर, वहाँ से फिर कारगिल। हालांकि कारगिल जो है मेन रास्ते पे ही आता है लेकिन हमने वो रास्ता भी छोड़ के कारगिल से हम झंस्कार वैली में चले गए और झंस्कार वैली होकर हमने फिर वापस नहीं मुड़े। झंस्कार से फिर एक नया रास्ता चुना हमने, बहुत ही संकरा और पत्थरों से, बीहड़ों से और पहाड़ों से बिल्कुल घिरा हुआ, कोई पेड़ पौधे कहीं कोई जनसंख्या पॉपुलेशन कुछ नहीं थी। कम से कम 2-3 दर्रे हमने पार किए इस दौरान। और अब हम लगभग यहाँ से 100 किलोमीटर अभी शायद बाकी है, क्योंकि इस पूरे रास्ते में एक भी साइन बोर्ड नहीं था जहाँ लिखा हो कि ले यहाँ से कितना किलोमीटर है। क्योंकि ये रास्ता जो है, ये रोड जो है गूगल मैप पे है ही नहीं। हमने लोकल रोड चुनकर इस रास्ते से चले हम, और चलते चलते अब हम अपने आखिरी, इस रास्ते के आखिरी टॉप पर पहुंच गए हैं, जो कि है शिशिरला। 15,700 फीट की हाइट देखिए आप, यह है शिशिरला। और ये नज़ारे तो आप देख ही रहे हैं, यहाँ से अद्भुत नज़ारे, वीरान दुनिया जहाँ कोई गाड़ी, कोई बंदा नहीं दिखता, कोई जानवर पक्षी कुछ नहीं दिखता, बिल्कुल अनजान जगह। एक ही चीज दिखती है, कील वाले चूहे। जय शंकर।